ब्रीचिंग एंड कलेक्टिंग हेड, एडाप्टर्स, मिसलेनियस। बात समझ में आया? मिसलेनियस। ओके। सीखेगा ज्ञान। कपलिंग, कपलिंग का इस्तेमाल हम लोग कहाँ करते हैं? लाइन को लंबी करने में। सक्शन होल और डिलीवरी होल की लंबाई बढ़ाने के लिए करते हैं। ठीक है? तो कपलिंग दो तरह की होती है, एक थ्रेडेड कपलिंग, एक थ्रेडेड कपलिंग और दूसरी इंटरलॉकिंग। इंटरलॉकिंग थ्रेडेड कपलिंग दो प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती हैं। ये देखो, ये थ्रेडेड कपलिंग है, इधर भी है उधर भी है, और चूड़ियों से ये चूड़ी के ऊपर चढ़ेगी, इसको कहते हैं थ्रेडेड कपलिंग। चूड़ी है कि नहीं? इसको कहते हैं थ्रेडेड कपलिंग। ओके, अंदर में है, अंदर में। हाँ, ओके। और थ्रेडेड कपलिंग दो तरह की होती हैं, राउंड थ्रेड और वी थ्रेड। राउंड थ्रेड सक्शन होज की मेल फीमेल कपलिंग में है। देखो, हाथ लगाओ, हाथ में चुभेगी नहीं। हो गया? यस सर। इसको कहते हैं राउंड थ्रेड। राउंड थ्रेड कहाँ कहाँ होता है? सक्शन होज की मेल फीमेल कपलिंग में, मेटल स्नेलर के फीमेल कपलिंग में, इसमें भी वही थ्रेड है क्या? इसमें भी वही है। सक्शन एडाप्टर में वही थ्रेड है। कलेक्टिंग हेड में राउंड थ्रेड है। समझ में आ गया? इसको कहते हैं राउंड थ्रेड, राउंड थ्रेड। अब वी थ्रेड, ये देखो, ये ब्रांच और नोजल को जोड़ने के लिए वी थ्रेड का इस्तेमाल होता है। ये देख, उंगली लगा के देख, हाथ में लगेगा है। इसको कहते हैं वी थ्रेड। ओके, ब्रांच और नोजल को जोड़ने के लिए इस थ्रेड का इस्तेमाल होता है। बात समझ में आ गया? तो राउंड थ्रेड, वी थ्रेड, क्लियर हो गया? अब इंटरलॉकिंग, इंटरलॉकिंग कपलिंग को एक दूसरे में दबा करके और लॉक कर दी जाती है, उसको बोलते हैं श्योर लॉक। एक होती है श्योर लॉक और एक होती है इंस्टेंटेनियस। श्योर लॉक में क्या है, मेल और फीमेल दोनों एक जैसी होती हैं और उसको अंदर डाल करके इसे घुमा देते हैं, लॉक हो जाती है। वो फायर फाइटिंग में इस्तेमाल नहीं होती। कहाँ होती है? उसमें फील्डिंग वगैरह के लिए करते हैं। अपने यहाँ फायर सर्विस में इंस्टेंटेनियस मेल और फीमेल कपलिंग का इस्तेमाल होता है। ये देखो, इंस्टेंटेनियस मेल और फीमेल कपलिंग। ओके, ये कौन सी है? मेल है और ये फीमेल, यानी इस तरह से ये लग जाएंगे। क्लियर है? लॉक हो जाएंगे। देखो, हो गया? खोलने के लिए सिंपल तरीका और इस तरह से। ओके, इसके मैंने बोला था कपलिंग के इसके कितने भाग हैं? दो। कौन कौन सा? लिप्स और टेल। लिप्स और टेल, इसको लक्स बोलते हैं। लक्स खींचने के लिए। बात क्लियर हो गई? इसकी चौड़ाई कितनी है? 63 mm, यानी इसका बाहरी 63 mm और इसका अंदर का 63 mm, इसलिए इसमें फेस टू फेस लॉक हो जाती है। इसको कहते हैं इंस्टेंटेनियस मेल और फीमेल कपलिंग। ये किसमें लगेगी? डिलीवरी होज में। डिलीवरी होज के मेल और फीमेल में लगी हुई है। ठीक है? ओके, तो कपलिंग कंप्लीट। अब ब्रांच एंड नोजल। ब्रांच
दो प्रकार की होती है, नॉन कंट्रोल टाइप ब्रांच और कंट्रोल टाइप ब्रांच। ये सब नॉन कंट्रोल टाइप है। शॉर्ट ब्रांच, लॉन्ग ब्रांच, वाटर कर्टेन देखो ये है पानी की दीवार बनाने के लिए, यहाँ से पानी का प्रेशर देंगे तो ऐसे पानी की दीवार खड़ी होगी, वाटर कर्टेन। रिवॉल्विंग है, पानी का प्रेशर आएगा तो घूमेगा, रिवॉल्विंग है। इसको कहते हैं लो प्रेशर होम एप्लीकेटर। क्या कहेंगे इसको? लो प्रेशर होम एप्लीकेटर। ठीक है, लो प्रेशर ये किस लिए इस्तेमाल होता है? ए क्लास फायर के लिए, ए क्लास फायर के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये भी नॉन कंट्रोल है, बात समझ आई? यस सर। नॉन कंट्रोल का मतलब क्या? जो कि ब्रांच मैन इसका पानी न बंद कर सके उसके लिए उसको कहते हैं नॉन कंट्रोल। अगर बंद कराना होगा तो पंप ऑपरेटर को बोलना पड़ेगा। बात समझा गई? यस सर। ये है कंट्रोल टाइप ब्रांच। कंट्रोल टाइप ब्रांच में ये है टीपी। टीपी बोले तो ट्रिपल पर्पज ब्रांच। कौन सी है? ट्रिपल पर्पज ब्रांच। देखो इसको क्लॉकवाइज जैसे घुमाते जाएंगे तो जेट बनता जाएगा और आते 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 क्लोज हो जाएगी। पानी बंद हो गया, पानी बंद हो गया। अब धीरे धीरे इसको खोलेंगे तो जेट जाएगा। जैसे जैसे एंटी क्लॉक घुमाएंगे वैसे वैसे स्प्रे बनता जाएगा। ठीक है, इसमें जेट जो निकलता है हालो जेट निकलता है, सॉलिड नहीं, हालो। सॉलिड जेट इनमें से निकलेगा, शॉर्ट ब्रांच, लॉन्ग ब्रांच। ओके, इसको कहते हैं मेटल डिस्क। ये मेटल डिस्क जो आगे लगी है ये मेटल डिस्क। ओके, ट्रिपल पर्पज, ये भी ट्रिपल पर्पज है, उसका छोटा मॉडल है। ये इसको कहते हैं डिफ्यूजर ब्रांच। डिफ्यूजर, नेवी कट भी इसको कहते हैं, नेवी कट भी कहते हैं। इसमें भी सेम प्रोसीजर। अब ये फुल खुली हुई है तो स्प्रे आएगा, धीरे धीरे इसको घुमाते जाएंगे तो जेट जाएगा, जाते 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 और ये बंद हो जाएगा, पानी बंद हो जाएगा। ओके, इसको कहते हैं डिफ्यूजर। पहले यही इस्तेमाल होती थी, उसी का मॉडिफिकेशन ये ट्रिपल पर्पज है। ये जो है लंदन पैटर्न, लंदन हैंड कंट्रोल ब्रांच। इसमें स्प्रे जेट और पानी को बंद कर सकते हैं। बात क्लियर है? किसी को फायरमैन का दोस्त भी कहा जाता है, क्योंकि इसी ब्रांच के अंदर क्या सुविधा है? एक साथ स्प्रे और जेट दोनों बन सकता है। सब कुछ बात समझ आई? क्लियर है? यस सर। ओके, अभी ये ब्रांच चालू है कि बंद है? चालू है। पक्का? कैसे मालूम? इसका चालू है कि बंद है? चालू है ना? हाँ, और अभी क्योंकि ब्रांच को आग के तरफ कर दिया गया, ठीक है, तो अपने को वैसे ही रखी रहेगी। दूर से बोला जाएगा ब्रांच चालू है कि बंद है। सर थोड़ा वो भी दे दीजिएगा, ये घुमाने के लिए। यहाँ से स्प्रे निकलेगा, यहाँ से जेट निकलेगा। ऐसे घुमाएंगे तो यहाँ से जेट और यहाँ से स्प्रे भी निकलेगा। स्प्रे अपनी सेफ्टी के लिए होगा, है कि नहीं? यस सर। ओके, ये जो है एक प्रकार की डिफ्यूजर ही है, डिफ्यूजर ब्रांच ही है। इसमें भी स्प्रे जेट और पानी को बंद कर सकते हैं। ठीक है, तो ब्रांच एंड कंप्लीट हो गई। ये कंट्रोल टाइप, उधर नॉन कंट्रोल। अब है ब्रीचिंग एंड कलेक्टिंग हेड। ब्रीचिंग दो प्रकार की होती है, कलेक्टिंग ब्रीचिंग और डिवाइडिंग ब्रीचिंग। अब उसको बाद में कलेक्टिंग ब्रीचिंग और डिवाइडिंग ब्रीचिंग। कलेक्टिंग ब्रीचिंग की पहचान क्या थी? दो तो ये
तो इसका मतलब ये है यानी 2 लाइन का पानी एक लाइन में करके आगे जाएगा, इसको कहेंगे कलेक्टिंग ब्रीचिंग। ये डिवाइडिंग ब्रीचिंग, एक मेल और 2 फीमेल, इससे एक लाइन से 2 लाइन बनाने का काम किया जाता है। ये 2 टाइप की होती है, कंट्रोल टाइप और नॉन कंट्रोल टाइप। इसके अंदर पानी हम लोग रोक नहीं सकते, मगर इसके अंदर पानी रोक सकते हैं, इसको कहते हैं कंट्रोल टाइप। हो गया? तो ब्रीचिंग समझ आ गया, कलेक्टिंग ब्रीचिंग, डिवाइडिंग ब्रीचिंग, ये नॉन कंट्रोल, ये कंट्रोल। ये है कौन सा वे? 3 वे। देखो वे कितने भी होगा, लेकिन कपलिंग ये सक्शन होज की फीमेल कपलिंग एक ही रहेगी, सक्शन होज की फीमेल कपलिंग एक रहेगी। बात क्लियर है? इसमें देखो ये एनआरवी लगी हुई है, ये बाहर का पानी अंदर जाएगा, अंदर का पानी बाहर नहीं जाएगा। बात क्लियर हो गई? ओके। अब इसका इस्तेमाल कलेक्टिंग हेड का, देखो मैंने कहा था कि कई हाइड्रेंट का पानी एक जगह इकट्ठा करने के लिए, जैसे पंप के इनलेट में लेना है, पंप के इनलेट, ये देखो पंप का इनलेट, फटाफट इसको लगाओ, ये पंप के इनलेट में लगाओ फटाफट इसको, कलेक्टिंग हेड को, गिरना नहीं चाहिए। एक आदमी पकड़ो, एक आदमी लगाओ, फटाफट दो, खाली कपली घूमेगी, बस थोड़ा सा कस के छोड़ दे, हट जा। देखो अब कई हाइड्रेंट का पानी आ जाएगा कि नहीं? अब जैसे इसको खोल दो, उसको फटाफट खोल दे, यहीं पर खोलना है। कैसे खोला जाता है? उल्टा इसको पहले खोला, कपलिंग खींच, लग को खींचो, लग अपनी जगह पर जा, इसको होल्ड रख दे, होल्ड रख दे सर, इसमें कितना प्रेशर आता है? किसमें? पंप के अंदर जब पानी एडाप्टर, सक्शन एडाप्टर, ये सक्शन एडाप्टर का काम क्या है? हाइड्रेंट का पानी पंप के मुंह में लेने के लिए, ये पंप के मुंह में लगा दे फटाफट, पंप के मुंह में लगा, बस अब इसके अंदर हाइड्रेंट लगा दे। ये है डबल फीमेल एडाप्टर या फीमेल टू फीमेल एडाप्टर। ये है सक्शन एडाप्टर। सक्शन एडाप्टर मींस हाइड्रेंट की कपलिंग, देखो कपलिंग लगी है कपलिंग है ना, उसमें अगर मान लो अपने गाड़ी के अंदर इसको रखते हैं कपलिंग को, कहीं चोरी हो गई है तो उसमें से हम फायर फाइटिंग करना मुश्किल होगा, तो गाड़ी से निकाल के उसमें फटाफट चूड़ी टाइट कर देते हैं और फायर फाइटिंग कर लो, तो इसको कहते हैं हाइड्रेंट एडाप्टर। ये सब भाग मिसलेनियस भाग है, मिसलेनियस, इसको कहते हैं मेटल स्टेनर, एक बास्केट भी होगी जरा देना दे अजय, ये मेटल स्टेनर है, ओके, ये ऑर्डिनरी मेटल स्टेनर है, ये सक्शन होल में लगाना है फटाफट। अभी मुंह अपना इधर कर, इस तरफ मुंह कर, जान के पीछे दबा ले, इधर मुंह कर, हाँ। अब देखो कैसे जोड़ना होता है, देख हो गया? Yes sir. ओके, बोल दे। अरे उसमें तो करे तो लोग मगे देते हैं माटी ना। ये 4 इंच वाला होज है, ये 3 इंच वाला है, छोटे पंप के लिए इधर रखा है पंप, ओके ठीक है। हाँ ये देखो, ये भी मेटल स्टेनर है लेकिन फुटबॉल टाइप। अगर ये 3 इंच वाला है, अगर मान लो पंप प्राइमिंग नहीं कर रहा है तो ये सक्शन होज के आखिर में लगा करके उसमें और पानी भर देंगे तो हवा निकल जाएगी, Yes sir. उसके बाद पानी आ जाएगा, Yes sir. इसको कहते हैं फुटबॉल टाइप,
ठीक है, अच्छा पानी इसमें जो एनआरवी लगेगी। इधर से पानी तो जा सकता है, उधर का नीचे नहीं जाएगा। यस सर। ओके, तो ये हो गया मेटल स्टेनर। दूसरा ये बास्केट स्टेनर, बास्केट इसको लगाने के बाद इसके ऊपर लगा देते हैं, लगाएगा लगा ही देते हैं, लगा इसको लगा। हम समझ जाओ। और इसके अंदर इसको ऐसे डाल के रस्सी से बांध देते हैं, इस तरह से थोड़ा साइड हट जा, तो इस तरह बांध करके डाल देते हैं। तो ये क्या करेगा, कीचड़ में जाने नहीं देगा, आर पार तैरता रहेगा। तो ओके, ऊपर आर पार गया पीछे से हाँ बांध देंगे, रस्सी लगी है ना,